सो व्हाट इज वेलकम बैक टू द वीडियो ऑन माय चैनल टेक हार्ट। और यार आज की वीडियो उन लोगों के लिए होने वाली है जो बहुत टाइम से लाइक 1-2 साल से जब से ये अपना थोड़ा माइनिंग का सीन बढ़ा है, कोविड आया उस टाइम से अगर कोई भी पीसी बिल्ड करना चाहते थे या ग्राफिक कार्ड परचेज करना चाहते थे या फिर लाइक कोई इक्विपमेंट्स परचेज करना चाहते थे लाइक रैम हो गई आपकी मदरबोर्ड वगैरह, तो ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत जिसे कहते हैं हेल्पफुल होने वाली है। क्यों? क्योंकि आज की वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ कि ये टाइम बिल्कुल परफेक्ट है अगर आपको पीसी बिल्ड करना है तो। और मतलब यही क्यों टाइम परफेक्ट है, मतलब इस वीडियो के अंदर पूरा डिस्कस करने वाले हैं। तो लेट्स बिगिन। तो यार सबसे पहले तो मैं बात करूंगा प्राइसेस की। प्राइसेस जो हैं हमारे ग्राफिक कार्ड्स के, वो मैं ये नहीं बोलूँगा कि एमएसआरपी पे आ चुके हैं या एमएसआरपी से बस 2-3 हज़ार रुपये ऊपर है, मैं ये नहीं बोलने वाला। बट हाँ, जो ग्राफिक कार्ड आपको लाइक 60,000 के देखने को मिल रहे थे, अगर हम अपने बात करें जी टी एक्स 1650 की, जो 16-17-18 हज़ार का ग्राफिक कार्ड था, वो आपको देखने को मिल रहा था 35-40-40 हज़ार तक का। अब वो ग्राफिक कार्ड नॉर्मली आपको इजीली कहीं पे भी देखने को मिलेगा 25 से 26 हज़ार का। तो वो जो 10-12 हज़ार का ड्रॉप आया, देखो वो अभी भी प्राइस हाई है, एमएसआरपी पे नहीं है, बट अब आपको उतना एक्स्ट्रा नहीं देना पड़ेगा। आप जितना एक्स्ट्रा दे रहे हो पहले आपको उसका डबल पे करना पड़ता था। अगर आप अभी एमएसआरपी से 12 हज़ार रुपये ऊपर दे रहे हो तो पहले आपको 24 देना पड़ रहा था, क्योंकि प्राइस भाई 30-35 थाउजेंड था। ठीक है, तो अब एक तो ये हो चुका है। और अब बात करते हैं कि क्यों ये प्राइसेस कम हुए हैं थोड़े से। तो इसलिए हुआ है, एक तो भैया देखो क्रिप्टो जो मार्केट है अपनी, क्रिप्टो बिल्कुल ही जिसे कहते हैं ना ख़त्म हो चुकी है, बायबा हो चुकी है। उसका जो क्रैश है वो बहुत तगड़ा आया है। इथेरियम की वैल्यू ड्रॉप हुई है, बिटकॉइन की वैल्यू बहुत ड्रॉप हुई है, अपना ये जितने भी कॉइन्स थे उन सब की लगभग वैल्यू बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुई है। सबसे ज़्यादा हुई है यहाँ पे इथेरियम की। और अगर देखा जाए तो इथेरियम के ही माइनर्स बहुत ज़्यादा थे, लोग ग्राफिक कार्ड उठा देते इथेरियम माइनिंग पे लगा देते थे। तो जब से क्रिप्टो क्रैश हुआ है तब से लाइक इथेरियम माइनर्स क्या कोई सा भी माइनर अब माइनिंग नहीं कर रहा है, और कर रहे हैं तो बहुत कम लोग बचे हैं जो पहले से इस फील्ड के अंदर खिलाड़ी रह चुके हैं। तो ये प्रॉब्लम यहाँ पर आई थी इस चक्कर में। अब उन्होंने अपने ग्राफिक कार्ड निकाले सेकेंड हैंड मार्केट के अंदर, जिन लोगों को लेने थे उन्होंने वहां से ले लिए। तो अब बची लगभग 40-50 या 60% जनता जिसको ग्राफिक कार्ड चाहिए। अब यहाँ पर जो सप्लाई आ रही है अपने जो ग्राफिक कार्ड की एनवीडिया से और ये अपना AMD से सप्लाई आ रही है, उस सप्लाई जो आ रही थी वो पहले आते ही उठा ली जाती थी जितने भी जीपीयू माइनर्स होते थे। बट अब वो सप्लाई जीपीयू माइनर्स उठा नहीं रहे हैं, वो मिल रहा है आपको सीधा, मतलब गेमर्स को या बजट गेमर्स को जो भी बोलो उनको मिल रहा है। इसलिए अब जो हमारा जीपीयू है उसकी डिमांड, सप्लाई ऑन डिमांड मतलब लाइक इक्वल हो चुका है। जितनी सप्लाई है उतनी ही डिमांड है, या कह दो जितनी डिमांड थी उतनी अब सप्लाई है। अब सेकंड पॉइंट ये आ जाता है कि और प्राइसेस का मतलब गिरने का क्या रीज़न है। तो एक तो गिरने का ये रीज़न है, एक तो क्रिप्टो मैंने बता दिया। सेकंड रीज़न जो यहाँ पर ये है कि अब हो चुका टाइम। पहले कोविड के टाइम पे कोई भी कंपनी लाइक अपनी फैक्ट्री के अंदर प्रोडक्शन बहुत कम कर पा रही थी। अब कोविड वगैरह बहुत कम हो चुका है, प्रोडक्शन बढ़ चुकी है, सिलिकॉन की डिमांड भी अब सिलिकॉन की सप्लाई भी बढ़ रही है। तो उस वजह से कंपनीज आराम से मैन्युफैक्चरिंग कर सकती हैं, थर्ड पार्टी ब्रांड्स भी मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं इजीली। और इस वजह से ग्राफिक कार्ड अब बाजार के अंदर लाइक आ रहे हैं आराम से। तो अब बात करते हैं यही टाइम क्यों बेस्ट है। तो ये टाइम इसलिए बेस्ट है क्योंकि आपने जिस तरीके से पास्ट में देखा कि 2 साल कोविड रहा, उस चक्कर में क्या प्राइसेस हुए हैं। तो अभी जो आपको 10 से 12 हज़ार या उससे ज़्यादा का किसी किसी ग्राफिक कार्ड के अंदर ड्रॉप देखने को मिल रहा है, ये ड्रॉप इज़ इनफ। अगर इससे ज़्यादा का वेट कर रहे हो तो वो बहुत लाइक जिसे कहते हैं ना रिस्की चीज़ हो जाएगी, क्योंकि आपको नहीं पता कि कल को दोबारा अगर क्रिप्टो चल गई, अगर दोबारा माइनिंग स्टार्ट कर दी गई, अगर दोबारा सब चीज़ें मतलब थोड़ा थोड़ा होने लग गई तो बहुत प्रॉब्लम आ जाएगी। बट हाँ, देयर आर चांसेस कि आगे आने टाइम के अंदर प्राइस और भी गिरेगा। क्यों? क्योंकि जो अपना एनवीडिया है, अपना AMD है, और जितना भी हमारे ये सिलिकॉन ब्रांड मैन्युफैक्चरर्स हैं, ये सब अपनी प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ाने वाले हैं। और ज़्यादा प्रोडक्शन का मतलब है भैया ज़्यादा सप्लाई का मतलब है कि दुकानों के अंदर ग्राफिक कार्ड भरे पड़े होंगे। तो दुकानदार को अपना क्या कहते हैं ग्राफिक कार्ड निकालना होगा, तो वो MSRP से बस 1-2 हज़ार ऊपर या हो सकता है MSRP पे ही दे। और सेकंड जो सबसे बड़ा फैक्टर आता है यहाँ पर, वो ये है कि इंटेल के आर्क सीरीज के ग्राफिक कार्ड आ रहे हैं। और अभी वो चाइना के अंदर लॉन्च हो चुके हैं। इंडिया का इंटेल का आर्क 380, उसका उसके ऊपर मैं वीडियो बहुत जल्दी बनाने वाला हूँ, तो स्टे ट्यून्ड। सेकंड,
जो वो ग्राफिक कार्ड आ रहे हैं उसकी MSRP मतलब चाइना वगैरह के हिसाब से तो $150 सेट करी गई है, 132 समथिंग डॉलर्स। तो आप ये मान सकते हो अगर हम इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो मैक्स टू मैक्स 14 से 15 हज़ार आएगा वो ग्राफिक कार्ड। मैं कहता हूँ 16 भी आ जाए, पर वो जिस तरीके से क्लेम कर रहे हैं ना कि अपनी परफॉर्मेंस लाइक 1050 Ti जितनी है, तो 1050 Ti जैसा ग्राफिक कार्ड जो लोग आज तक रगड़ते आ रहे हैं ना, उसको एक रिप्लेसमेंट मिलेगा। सेकेंड 1050 Ti बहुत पावरफुल कार्ड है, इंटेल ने बनाया तो बहुत सारे चांसेस है। देखो नई टेक्नोलॉजी है, आपको क्या मिलता है 1050 Ti के अंदर 4 GB वी रैम, इसके अंदर आपको 6 GB वी रैम मिलने वाला है। तो जो लोग लाइक लिमिटेड थे, अगर हम कोई भी गेम खेल रहा हूँ 4 GB वी रैम मांग रहा है, हम थे ठीक है, बट अगर कोई बंदा साथ में स्ट्रीमिंग कर रहा था उसको प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर को भी लाइक 1-1.5 GB चाहिए होता है, 2 GB एनकोडिंग वगैरह के लिए, अगर आप ग्राफिक एनकोडर्स यूज़ करते हो तो। और अगर आप कोई ऐसा गेम खेल रहे हो जिसको चाहिए ही 6 GB, तो यार उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो वी कैन एक्सपेक्ट कि अब आर्क 380 जो आ रहा है इंटेल का, वो अपने प्राइस पे थोड़ा मतलब सही आए, 1-2 हज़ार ऊपर देखो चलता है, मैं कहता हूँ 4 हज़ार भी ऊपर चलता है, बट जो चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल हो रही थी उतना ना जाए। सो आई थिंक आज की वीडियो के लिए इतना काफ़ी है। और अगर पीसी बिल्ड करना है तो अभी कर लो, इक्विपमेंट्स खरीदने अभी खरीद लो, पार्ट्स खरीदने खरीद लो, बेस्ट टाइम है। मैं ये नहीं कह रहा कि बाद में मत खरीदना, मैं ये नहीं कह रहा कि अभी ही ले लो, बस इतना कह रहा हूँ बाद में अपने रिस्क पे रहोगे तुम लोग, क्योंकि बाद का कोई भरोसा नहीं है कि क्या हो जाए। तो अगर आपको सेफ साइड पे रहना है तो आप अभी ले सकते हो, और वरना आपकी चॉइस है। डिस्क्रिप्शन के अंदर आप सभी को अमेजोन का लिंक मिलेगा, आप वहाँ से जिसको भी जो परचेज करना है इजीली कर सकते हैं, उससे चैनल को सपोर्ट मिलेगा। और बस वीडियो को लाइक कर देना, वो भी एक बहुत बड़ा सपोर्ट होता है। सेकंड, नए हो चैनल पे, वीडियो यहाँ तक देखिए तो अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब जरूर करो। मिलता है अगली वीडियो के अंदर, गुड बाय टू ऑल।